हेलो गाइस, आज मैं आपको अपनी दीदी के साथ अपना स्लाइम बॉक्स दिखाऊंगी जो कि नेरवी को बर्थडे पे मिला है। खोलो। आज मेरा बर्थडे है। मैं हो गई है 6 साल की। तो 1 2 3 4 5 6। ये 6 लाइन्स है जो नेरवी को मिली मैं भी 6 साल की हो गई, स्लाइम भी 6 है।